देखिए, जुकाम हो या बुखार हो या कहीं भी दर्द हो, सबको ठीक करने के लिए मेडिसिन यानी गोलियां ही दी जाती हैं, लेकिन खांसी ठीक करने के लिए सिरप दी जाती है। तो ऐसा क्यों होता है, बताते हैं आपको। आप बस जल्दी से वीडियो को लाइक कर लीजिए। देखिए, बुखार और दर्द में जल्दी रिलीफ ना मिले तो तकलीफ और भी ज्यादा बढ़ जाती है। इसीलिए ही गोलियों को कुछ इस तरह बनाया जाता है कि वो बुखार और दर्द को जल्दी से जल्दी ठीक कर दें। लेकिन अगर कभी खांसी के लिए मेडिसिन बनाई जाती है तो ये बहुत ज्यादा नुकसानदायक होगी, क्योंकि जब भी किसी को खांसी होती है तो उसके खांसने से उसके गले में बैठे बैक्टीरिया बाहर निकलते हैं। और अगर मेडिसिन बनती भी है तो इससे खांसी तो ठीक हो जाएगी, लेकिन गले में हुआ इन्फेक्शन गले में ही रह जाएगा, जिससे बीमारी और ज्यादा बढ़ सकती है। इसीलिए ही सिरप दी जाती है, क्योंकि सिरप अच्छे से सारे जमे हुए कफ को बाहर निकाल देती है।